हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है मेरे चैनल स्विफ्ट चौधरी पर। आज मैं आपको बताऊंगा न्यू स्विफ्ट VXI 2020 मॉडल में कैसे सिक्योरिटी अलार्म को ऑन किया जाए इन जस्ट 2 मिनट्स। ये सबसे छोटी वीडियो होएगी जिससे आप आसानी से ऑन कर पाएंगे। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आप पहली बार आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए अब हम आ गए अपनी गाड़ी की स्क्रीन पर। तो जो सा आपको बटन दिख रहा है राइट हैंड साइड पर, ये वाला, हाँ यही वाला बटन, इसे आपको क्लिक करना है 5 या 4 सेकंड तक। तो देखिए यहाँ पे हमारा अनलॉक हो चुके हैं फीचर सिक्योरिटी। तो अब हम वैसे सीक्रेट फीचर है सिक्योरिटी जो आगे हैं, ये देखिए आपको राइट हैंड साइड की तरफ रोटेट करना है इसे, कि आप जैसे आगे करें। पिछली वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए थे कि नहीं हुआ था, ये नहीं हुआ था। तो ये देखिए राइट हैंड साइड को हम रोटेट करेंगे, यहाँ लिखा है डोर, तो यहाँ लिखा आ गया लाइट, तो अब लिखा आ गया सिक्योरिटी। तो सिक्योरिटी पे हम 1 बार टैप करेंगे तो S2 लिखा आ जाएगा। S2 मतलब ये पहला स्टेज होता है सिक्योरिटी अलार्म को चालू करने का। अब हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर तो सक्सेस लिखा आ गया। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ क्लिक करना है इसके ऊपर। तो यहाँ पे अब S3 की तरफ करेंगे, तो अब हम S3 को 15 तक रखेंगे। मैंने अपनी पिछली वीडियो में 9 तक इसलिए कहा था कि नॉर्मल जो सा सिक्योरिटी ज़्यादा ज़रूरी नहीं होती उसके लिए, लेकिन हाई सिक्योरिटी के लिए 50 तक रखिए और टैप करिए इसे एक बार। ये देखिए सक्सेस लिखा आ गया। तो अब हम S4 पे चलते हैं। याद रखिए S4 और S3 को दोनों को 15 पर ही रखना है, तभी आपका ऑन चालू होएगा सिक्योरिटी अलार्म, वरना नहीं होगा। ये देखिए S4 को भी हम रखते हैं 15 पर। तो ये देखिए मैंने क्लिक कर दिया, तो ये देखिए सक्सेस लिखा आ गया। हमारा कुछ सब कुछ होगा। अब हमने करना है, कुछ नहीं करना। सबसे पहले आपको एक मेन फीचर बताता हूँ। डिफ़ॉल्ट का मतलब होता है कि आपको अपना सिक्योरिटी अलार्म बंद करना हो, इसके लिए। अब हम एंड पे जाते हैं तो मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि कैसे सिक्योरिटी अलार्म हमारा एक्टिवेट हो चुका है। मैंने गाड़ी बंद की है, अब मैं उतरता हूँ दरवाज़ा खोल के नीचे। तो चलिए दिखाता हूँ मैं आपको अब कैसे हमारा सिक्योरिटी अलार्म हो चुका है ऑन। ये वैसे ज़रूरी होता है फीचर कि अगर कोई भी आते हैं, जानवर आते हैं या कई बार बच्चे भी होते हैं, छेड़छाड़ी करते हैं, मतलब गाड़ी के साथ ऐसे मतलब छूते हैं तो टच करते हैं तो स्क्रैचेस पड़ जाते हैं। तो ये देखिए वैसे अंधेरा, माफ़ी चाहता हूँ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके मतलब मार के आप कहीं पे भी मार सकते हैं। ये देखिए हमारे यहाँ पे ऑन हो चुका है सिक्योरिटी। इसे बंद करने के लिए आप अनलॉक का बटन दबा सकते हैं जिससे दरवाजे खुलते हैं। अगर गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, बहुत मेहनत से मैंने वीडियो बनाई है, प्लीज़ सपोर्ट जरूर करना।